हेलो गाइस, टेक ऑक्टेवियन में आपका स्वागत है। अगर आपने सब्सक्राइब बटन नहीं दबाया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाइए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आप फ्यूचर में आने वाले मेरे वीडियोस से नोटिफाइड रहे। तो गाइज, अगर आपको आपके लैपटॉप का जो साउंड है वो 200% तक करना है तो FX साउंड एनहांसर ये सॉफ्टवेयर है। मैंने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। FX साउंड का जो पावर है ये ऐप बहुत ही अच्छा है। मेरा जो लैपटॉप है वो है अविटा पूरा राइजन 5 वाला, और इसका जो साउंड था वो काफ़ी ओके था फॉर द प्राइस, बट आई वॉज़ नॉट स्टिल सेटिस्फाइड विद दैट। सो ये सॉफ्टवेयर डालने के बाद आई एम लिटरली अमेज्ड विद द साउंड क्वालिटी विद द सेटिंग्स विच आई हैव डन। तो गाइज, अगर आप ये सेटिंग्स करोगे तो मैं आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन देना चाहूँगा एक साउंड आउटपुट का आफ्टर यूजिंग दिस सॉफ्टवेयर। सो जैसे कि आप देख सकते हो, ये फर्स्ट मैं प्ले कर रहा हूँ। ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हो 100% पे विदाउट द सॉफ्टवेयर बीइंग ऑन, सॉफ्टवेयर ऑन नहीं किया मैंने अभी तक, 100% पे ये साउंड आ रही है। तो चलिए 30% पे देखते हैं कि क्या साउंड आता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो 30% पे विदाउट द एनहांसर, FX एनहांसर जो है वो मैंने ऑन नहीं किया है, तो ये साउंड आ रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं FX साउंड इज़ ऑफ, सो व्हेन आई ऑन इट 30% साउंड पे यूट्यूब पे यू कैन फील द डिफरेंस। नाउ लेट्स ब्रिंग इट टू 50% विदाउट द FX साउंड बीइंग ऑफ, बीइंग ऑन सॉरी। नाउ सी द डिफरेंस। चलिए इसे हम 100% लेके जाते हैं। और गाइस, ट्रूली अगर मैं बात करूँ तो ये FX साउंड प्लेयर बहुत ही अच्छा है, आप ज़रूर इंस्टॉल करना और आपको रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे मिलेंगे। ओके, सो मैं दूसरा कोई गाना लगाता हूँ। इसमें जो वोकल्स है वो काफ़ी क्लियर दिखते हैं अगर आप किसी का व्लॉग देख रहे हो तो, जैसे कि मैं व्लॉग्स देखता हूँ। सो गाइस, काफ़ी बढ़िया है ये सॉफ्टवेयर। इसका जो लैपटॉप है, किसी भी लैपटॉप का साउंड ये एनहांस करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, वीडियो पॉज करके देख सकते हो मैंने क्या सेटिंग्स की, उसके हिसाब से आप सेटिंग करो। अगर आप अविटा पूरा राइजन 5 यूज़ कर रहे हो तो अदर लैपटॉप्स के लिए आप आपके हिसाब से जो है वो इक्वलाइजर और बाकी सब इफेक्ट्स एडजस्ट कर सकते हो। तो गाइस, थैंक यू एंड रियली आई होप दिस वीडियो विल बी हेल्पफुल।